तो भाई अभी सुबह सुबह में आ गए अपने मेट्रो स्टेशन अहमदाबाद पहुंच गए। अभी देख सकते हो तो हम अहमदाबाद में आ गए अपने। अभी सोच रहे हो कि भाई इतना जल्दी आप कहाँ पहुंच गए, तो अभी हम पहुंचे अहमदाबाद, थोड़ा काम था तो अभी ये देख सकते हो मेट्रो स्टेशन पे पहुंच गए। सुबह बस से निकले थे, अभी कितना 10:30 यही पे बज गया, देख सकते हो बहुत ही लेट हो गए, थोड़ा थका हूँ लेकिन कोई नहीं। चलो अभी फटाफट टिकट लेते फिर बैठ के आपको बताते एक्सपीरियंस कैसा रहता है मेट्रो का। तो भाई यहाँ पे हमारा चेकिंग वेकिंग हो रहा था, बैग जैसे एयरपोर्ट में आप जैसे चेकिंग करवाते हो वैसा कुछ चेकिंग है। आप देख सकते हो ऊपर से कुछ ऐसा सिटी लग रहा है भाई। और भाई यहाँ से हम प्रोसेस होके हमारा सब कुछ निकला था। बाकी फिर से हमारा टिकट ऐसा कुछ टिकट हमको दिया है 5 रुपये में, हमको सिर्फ लास्ट स्टेशन तक ले जा रहे हैं। तो अभी देख सकते हो ऐसा कुछ बड़ा स्टेशन है, पता नहीं भाई वीडियो उतारने देंगे या नहीं दे देंगे। चलो फिर। हे एवरीवन, मेरा नाम राकेश पटेल, आप देख रहे हो बंटी द ब्लॉगर। भाई अभी आप देख सकते हो मैं कहाँ पे आ गया हूँ। मैंने आपको नीचे से दिखाया कि मैं लिफ्ट में आया हूँ मेट्रो स्टेशन में, और अभी अहमदाबाद जाना है मेरे को अपने जो जहाँ पे हमें अहमदाबाद में खड़ा हूँ, लेकिन अहमदाबाद मेरे को जाना है जहाँ पे स्टेशन है वस्त्राल जाना है। ठीक है, आप देख सकते हो वस्त्राल मेरे को जाना है, लेकिन यहाँ पे मैं खड़ा हूँ। देख सकते हो मेट्रो एक नंबर है बनाया है। पहले जब मैं आया था तब उतना कुछ खास नहीं था, लेकिन अभी बहुत ही तगड़े लेवल का बना दिया। पहले तो देख सकते हो जो पटरी लगी ना उसके पास तक आप जा सकते हो, लेकिन पटरी को आप टच नहीं कर सकते क्योंकि करंट आता होगा। और अभी देख सकते हो कुछ पूरी भीड़ ही नहीं है कुछ। आप देख सकते हो मैंने वो भैया से बात किया कि भाई यहाँ पर ट्रैफिक रहता है कुछ ज़्यादा, कुछ वो बोले कोई आ ही नहीं रहा है भाई, खाली रहता है मेट्रो टाइम। और अभी देख सकते हो कितने बज गया है, तो देख सकते हो 10:45 हुआ है, कोई पब्लिक ही नहीं आ रही यहाँ पे और पूरा एकदम खाली रहता है। ठीक है, अभी ब्लैक आ रहा है, पता नहीं मेरे को कैसा आ रहा है, बाकी सब कुछ यहाँ पे खाली है। और टिकट की बात करूँ तो मेरे पास एक सेकंड टिकट मेरे को भी मिली है, मैं भूल गया टिकट मैंने कहाँ रख दी को, एक सेकंड। तब तक आप देख सकते हो और आप सीटी देख सकते हो यार, एक नंबर सिटी है। यहाँ से आप देख सकते हो जहाँ तक आपकी नज़र जा रही है सिटी के लिए आप देख सकते हो, यहाँ तक आप देख सकते हो पूरे दूर दूर तक बिल्डिंग बनी है। और अभी टिकट की बात करो तो सिर्फ मेरे से 5 रुपये की टिकट ली है बस, फक्त 5 रुपये में। आप देख सकते हो 5 रुपये, फोकस हो जाए भाई, हाँ 5 रुपये के ऐसा कुछ ऐसा हमको देते हैं 5 रुपये का टिकट, जो बोल सकते हो पर्ची कुछ नहीं दिया लेकिन प्लास्टिक का कुछ ऐसा दिया है। और बाकी भाई मेरे को तो अच्छा लगा भाई, आप देख सकते हो। अभी मेट्रो का आपको एक्सपीरियंस कराएंगे। अभी एक मेट्रो गई है यहाँ से पसार हुई और शायद अभी थलते गई है ना, तो कम से कम टाइम तो बहुत लगेगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, हम वेट कर लेंगे उसके लिए। और अभी एक ही सिर्फ सिक्योरिटी गार्ड भाई और एक भाई और दूर तक है। ठीक है, आप देख सकते हो एक भाई यहीं पर, बस इतने लोग ही हम पूरे स्टेशन में मुक्ति है। देखो मेट्रो आ गई, अभी मेरे को जाना पड़ेगा बैग लेके, आप देख सकते हो ऐसा कुछ हमारा ट्रेन है। ठीक है, आप देख सकते हो भाई पूरा ट्रेनिंग खाली है, अभी खाली देख सकते हो, कुछ ज़्यादा पब्लिक लोग नहीं है, पूरा खाली पड़ा है देख सकते हो। और एकदम चिल्ड वाला पवन आ रहा है, ठंडी वाली ऐसी। अब देख सकते हो यहाँ पे कुछ मेट्रो ट्रेन हमारा खड़ा हो गया है और अभी हमको पहुँचा भी दिया, बहुत ही जल्दी हमको पहुँचा दिया। आप देख सकते हो हम जहाँ वस्त्राल जाने वाले थे, ठीक है, वहाँ पे हमारी बिल्डिंग है। ठीक है, वहाँ पे हमको पहुँचना है और मेट्रो ट्रेन ने हमको यहाँ तक छोड़ा। रिक्शा में भी आ सकते थे हम, लेकिन रिक्शा के लिए कोई हमारा भाई वो था ही नहीं। मैंने सोचा कि लाओ ना, बहुत दिन के बाद आए तो थोड़ा चेक कर लेंगे। निकल चुके भाई मेट्रो ट्रेन से, अभी देख सकते हो नीचे उतर गए। आप देख सकते हो कुछ ऐसा भी है और यहाँ पे चलने वाला भी बनाया जो येलो आप वो देख सकते हो। एक सेकंड निकलता हूँ मैं पहले यहाँ से, येलो आप देख सकते हो, वैसा कुछ निकलने के लिए है। और अभी मेरे को लेने के लिए आ रहे हैं मेरे बड़े पापा, और ठीक है तो वो आ रहे तो हम फिर घर पे पहुँचते हैं अभी सीधा। Happy birthday to you. Happy birthday to you. तो भाई लोग अभी आए थे अपने अहमदाबाद, आपको भी मैं आगे बता दिया मेट्रो में। और अभी आप देख सकते हो हमको मिलने कौन आया, अभी देख सकते हो। आप इसको पहचानते हो नहीं पहचानते, कमेंट करके बताओ कौन कौन पहचानता है। शायद 1-2 लोग तो पहचान देंगे। जिन्होंने हमारा वडोदरा गार्डन वाला ब्लॉग देखा होगा वो सब लोग जानते होंगे कि ये हमारे क्रिस भाई है। और क्रिस भाई वडोदरा से हमसे मिलने के लिए आए हैं। सच बात है या गलत बात है? हाँ, तो क्यों आए मिलने हमको? क्योंकि सुबह मेरे को बर्थडे सेलिब्रेशन करना था, तो क्रिस भाई आए वडोदरा से और अपने अभी आए थे थोड़ा होटल पे खाना पाने के लिए, तो वेटिंग करने के लिए बोले। लेकिन बाकी देख सकते हो हाईवे पे आए। ये क्रिस भाई मेरी नानी के साथ आए, नानी और नाना के साथ। अकेले तो नहीं आ पाएंगे क्योंकि अभी उनके पापा नहीं देंगे अलाउड, क्योंकि बड़ौदा से अहमदाबाद थोड़ा 100 किलोमीटर जितना लगता है। तो अभी क्रिस भाई मिलते हैं थोड़ी देर में, गार्डन में जाएंगे। उस दिन क्रिस भाई ने हमको गार्डन में घुमाया था, आज हम क्रिस भाई को गार्डन में थोड़ा घुमाएंगे।
क्योंकि भाई मेरे लिए भी थोड़ा नया ही है, क्योंकि मैं कल ही आया अहमदाबाद। आप जानते हैं मैं कड़ी से हूँ, अहमदाबाद तो मेरा कभी कभी आना रहता है चक्कर। बाकी अभी ज़्यादा पब्लिक आती है, अब देख सकते हो कुछ जितने भी पब्लिक लोग आए हैं। और ये थोड़ी फेमस है केसर वाला ढाबा, आप देख सकते हो। हाँ देख सकते हो, हाँ केसर पंजाब। तो अभी थोड़ी फैमिली आई है, बर्थडे सेलिब्रेशन करना था तो वो तो घर पे ही कर लिया, बाकी होटल में थोड़ा खाना बना था तो आए थे। क्रिस भाई को भी हम थोड़ा खिलाएंगे, क्योंकि क्रिस भाई ने हमारी जम से खातेदारी की थी, तो इस बार हम भी क्रिस भाई की थोड़ी खातेदारी करेंगे। तो चलो फिर थोड़ा खाना वाना खा लेते हैं। बाकी अंदर का लोकेशन ले पाऊँगा तो बहुत, अभी मैं जाके आया, बहुत ही ज़्यादा भीड़ व रश था, बहुत ज़्यादा लोग बैठे थे, तो हमको वेटिंग के लिए बाहर ही बिठा दिए कि आप वेटिंग में बैठो। बाकी थोड़ी 15-20 मिनट का टाइम दिया उतना। यार आप देख सकते हो अंदर का कुछ ऐसा सीन है, यहाँ पे खेलने के लिए भी लगा है और पूरा भरा ही है अभी, आप देख सकते हो। बाकी हो रही बर्थडे गर्ल हो रही है और क्रिस भाई खिला रहे उसको। भाई चकडोर वाले बन गए, देख सकते हो। यहाँ पे भव्या बहन को खिला रहे, ये बर्थडे गर्ल है, इनका आज बर्थडे था तो इनकी वजह से हमको होटल में आने को मिला है, ठीक है। और क्रिस भाई इसलिए आए सेलिब्रेशन करने के लिए है। क्रिस भाई एक बार हाई कर लो। 10 रुपया एक चक्कर का 10 रुपया दे रहे हो क्या? कितना रुपया दे रहे हो? नहीं। फ्री में खिला रहे हो? चलो भाई फ्री में। बाकी सब ऐसा कुछ पब्लिक है, तो पब्लिक लोग को हम नहीं दिखा पाएंगे, बाकी ऐसा कुछ खिलौना है। यहाँ पे हमारे बर्थडे गर्ल रसल पट्टी खाते हुए गिर गए। अभी उनको ये राइड खानी है, चलो खा लो, चलो बैठ जाओ उस पर। क्रिस भाई राइडर आ गए हमको यहाँ पे, इस बच्चे को राइड खिलाते। क्रिस भाई को हम क्या बोलते, क्रिस भाई हमारे वो है बच्चों को राइड खिलाने है, क्योंकि हमारा अभी वहाँ पे हमारा टेबल लग गया और क्रिस भाई यहाँ पे बैठे, क्योंकि भाई वेटिंग है थोड़ा, तो थोड़ा खाना आने में थोड़ा टाइम लग सकता है, इसलिए भाई अभी खड़े यहाँ पे ही है। कहो ए भैया आवाजो हेलो कर दे, हेलो कर दे। अभी उसके 4 साल कंप्लीट हो गए और कुछ ऐसा ही था उसका बर्थडे सेलिब्रेशन का, थोड़ा मैं फ़ोटो ऐड कर दूंगा, हो जाएगा तो। बाकी अभी देख सकते हो कुछ ऐसा एकदम लाइट वाइट अच्छा है। क्रिस भाई को बोला उनका फ़ोटो खींचना है तो खींच देंगे थोड़ी देर में। बाकी अच्छा है यहाँ पे। फाइनली वे पहुँच गए हम अपना गार्डन में। अब देख सकते हो एक बार पीछे बाहर से लाइटिंग देख सकते हो, सामने हमारा जो फेमस वाला आर्केड है, ठीक है, वहाँ पे हम आए हैं। और हमारे क्रिस भाई तो पहुँच ही गए गेट पे। बाकी पता नहीं अभी क्या सिस्टम रहता है। क्रिस भाई सही बोले ना, पहुँच गए। कैसा लगा अभी बाहर से, कैसा लगा आपको गार्डन? इतना बड़ा नहीं है क्रिस भाई के जो हमने बड़ौदा वाला गार्डन देखा था, लेकिन ये वाला थोड़ा उससे छोटा है, लेकिन बीच में तालाब है तो उसको थोड़ा दिखाते। चलो फिर देख सकते हो यहाँ पे तालाब है, ठीक है, आप देख सकते हो नीचे। और अभी पता नहीं यार, थोड़ा मेरे को लगा लेट आया मैं, बाकी ऐसा कुछ है। आप लाइटिंग देख सकते हो, तालाब के अंदर लाइटिंग का इफेक्ट बहुत ही औसम आता है। बाकी ये गोल गोल घूमने वाला ही है, जैसे रिवर फ्रंट में आपने देखा होगा, बस उसके जैसा ही ये बना है। तो हमको थोड़ा अच्छा लगा, मैं सोचा आओ चलो घूमते। पता नहीं कोई आ रहा है सामने से। क्रिस भाई अभी रात को कितना मज़ा आएगा, कुछ मज़ा नहीं आएगा उन्हें। हाँ तो कोई बात नहीं भाई, लाइटिंग बहुत ही बढ़िया है। हमको सिक्योरिटी वाले बोला, क्योंकि भाई अभी कितने 11 बजने वाले हैं ना, तो सिक्योरिटी वाला बोला कि भाई जल्दी आ जाना, क्योंकि अभी गेट बंद होने वाले तुरंत। अभी यहाँ पे भी म्यूज़िक बजता है जो साइड में रहता है, थोड़ी 1 सेकंड लाइट का थोड़ा। अभी सिक्योरिटी वाले अपनी जो हॉर्न वाला सिस्टम रहता है वो बजाते हैं कि भाई जल्दी अभी निकलो यहाँ से। लेकिन हमको यह वीडियो बनाने आए हैं, थोड़ा निकल जाएंगे जल्दी फटाफट, क्योंकि भाई अभी मौसम बहुत अच्छा लगा। हमको बैठने का मन हो रहा था कि 12-1 बजे तक बैठेंगे, लेकिन क्या यार सिक्योरिटी वाले मना कर रहे कि अभी 11 बनने वाले, तुरंत अभी बंद होने वाला है। तो जैसे आए तुरंत पता चला कि अभी तो ये बंद होगा गार्डन, तो इसके गेट लॉक हो जाएंगे। तो हमारा बाइक बाहर पड़ा है, ठीक है। अभी एक समय बाइक बिना लेके आए तो हम कहीं से निकल जाते, लेकिन बाइक रखा है तो हमको निकलना पड़ेगा। तो चलो फिर अभी हॉर्न पे हॉर्न मार जा रहे हो, तो हमको निकलना ही पड़ेगा। बाकी ये पूरा राउंड मैं आपको घूम के दिखाने वाला था, लेकिन कुछ ऐसा दिखा नहीं पाया। यही था यार आज का ब्लॉग कुछ। तो भाई आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा, ब्लॉग को लाइक कर दीजिए। हाँ चैनल पे पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते कैसे नए ब्लॉग के साथ, तब तक बाय बाय। आप बताना चाहते हो कुछ? अहमदाबाद में आप बहुत आए थे, नहीं हुआ। आप जब आते हो तो थोड़ा टाइम हमको कम पड़ता है ना। ये भाई लोग आते कितने, आधे दिन के लिए आते अहमदाबाद। ऐसा कुछ ऐसा नहीं, मेरे जैसे रुकने वाले नहीं है कि भाई 6-7 दिन एक साथ रुकने वाले। ये रुकते ही नहीं है, ये इनका मन चले तो साला आधे दिन में ही चले जाते हैं। लेकिन इनका पहली बार मन अच्छा रहा कि अभी शाम को आए और कल सुबह जाने वाले, तो रात हमारे पास ही रहने वाले, ठीक है। तो चलो भाई यहाँ पर व्लॉग एंड करते हैं। आप मिलते फिर नए ऐसे कुछ दिन पे।